हवा में उड़ता है, बोलो। तो बच्चों अब हम हाइड्रोजन में आग लगाएंगे। क्या लगाएंगे? और बच्चों इसके लिए हम एक बहुत सेफ्टी यंत्र बना के लाए हैं। हमने इसके एंड में कागज लगा दिया है और इसके भी एंड में क्या लगा दिया है? कागज। भाई सेफ्टी सबसे जरूरी होती है। और हम इसको ऐसे करके फोड़ेंगे, ठीक है बच्चों? भाई ऊपर जाओ। एक मैं फोड़ूंगा, फिर एक कुशान फोड़ेगा, ठीक है? अबे फोड़ दे। और इस बार धागे में मत मारना। तो बुझा दो। इसका चल रहा है। मान लो आपने दिवाली पे कोई क्रैकर्स जलाए, बम जलाए, तो होता क्या है, आप ना एक गोला बम लो, यू नो गोला बम? गोले बम के रस्सी खोल दो, उसके अंदर से एक डब्बी मिलेगी, उसमें मसाला होगा। उस मसाले को ना ऐसे खोल के फैला दो और उसमें आग लगाओ। क्या होगा? ऐसा होगा, ऐसे बस एक लाइट निकलेगी अनार की तरह, एग्जैक्टली। आवाज नहीं आएगी। लेकिन जब हम उसके ऊपर क्या लगा देते हैं? रस्सी, धागा लगा देते हैं, तो उस चीज को जलने की जगह नहीं मिलती और वो एकदम से ऐसे फैलती है, जिसकी वजह से आसपास की एयर क्या हो जाती है? वाइब्रेट, डिस्प्लेस, वाइब्रेट, जिसकी वजह से क्या आती है? आवाज। तो हाइड्रोजन पॉप साउंड क्यों करती है, ये बहुत कम बच्चे समझ पाते हैं। वो ये तो रट्टा मार लेते हैं कि हाइड्रोजन गैस जलने पे कौन सी आवाज आती है? पॉप। लेकिन क्यों आती है? कारण क्या है? क्योंकि जब हाइड्रोजन बर्न होगी तो वो इतनी ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू की होती है, इतनी ज़्यादा जल्दी जलती है कि वो आसपास की एयर को क्या कर देती है? डिस्प्लेस, और फिर ये कौन सी आवाज़ क्रिएट करती है? पॉप साउंड। बात समझ में आई? अब एक नॉलेज और ले लो। डेली लाइफ में बहुत सारे गुब्बारे मिलते हैं मार्केट में बच्चों को, जो हवा में उड़ रहे होते हैं, बोलो। और बहुत सारे केसेस में वो लोग झूठ बोलते हैं ये बेच के कि वो हीलियम है। क्या है? हीलियम के गुब्बारे भी हवा में उड़ते हैं, हाइड्रोजन के भी हवा में उड़ते हैं। तो इसलिए पूरा रिस्क है कि वो कौन सा बैलून है? हाइड्रोजन। और छोटे बच्चों को तो बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। आप कारण समझते हैं, बोलो बच्चों। छोटी सी स्पार्क के पास चला गया, खासकर ये बैलून ज़्यादातर कहाँ मिल रहे होते हैं? मेलों में, किसी जगहों पे, ढाबे के पास बच्चा गुब्बारा लेके चला गया तंदूर के पास, बोलो बेटा। छोटा ही तो बच्चा है। और वहाँ डोरेमोन वाले आते हैं बने हुए, पॉकीमोन वाले आते हैं बने हुए, बोलो। बच्चा चारीजाड़ बन जाएगा। यू नो चारीजाड़? ऐसे मुंह से आग निकालता है वो। तो